الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. دنیا میں بسنے والا ہر انسان اس بات کی خواہش رکھتا ہے کہ اسے کامیابی ملے، فلاح ملے اور کامرانی نصیب ہو. جو آدمی جس میدان میں ہے وہ اس میدان میں کامیابی کے لیے کوشش بھی کرتا ہے، جدوجہد کرتا ہے اور کامیاب ہونے تک وہ جدوجہد کرتا رہتا ہے. لیکن حقیقت میں کامیابی کیا ہے اس کو ہم سب کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک کامیابی تو وہ ہے جس میں ہمیشگی نہیں ہے، وہ حاصل ہوگی اور پھر ختم ہو جائے گی، اور ایک کامیابی وہ ہے جو ہمیشہ رہنے والی ہے جسے حقیقی کامیابی کہتے ہیں. دنیا میں ایک آدمی کسی میدان میں کامیابی حاصل کر لیتا ہے اور بہت سے لوگ ترقی کرتے ہیں، کامیابی حاصل کرتے ہیں، لیکن وہ کامیابی اس انسان کے ساتھ فنا ہو جاتی ہے. جب انسان کا خاتمہ ہوتا ہے تو وہ کامیابی بھی اسی کے ساتھ رخصت ہوتی ہے، یا جو اس کے بقایا جات ہیں اس کا فائدہ اس کے وارثوں کو ملتا ہے. لیکن حقیقی کامیابی جو ہے وہ آخرت کی کامیابی ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کی کامیابی. ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے دونوں طرح کی کامیابی کے حصول کے لیے محنت اور کوشش اور جد و جہد کرنی چاہیے، لیکن حقیقی کامیابی کو حاصل کرنے کی اس سے زیادہ کوشش ہو اور اسے ترجیح ہونی چاہیے. کیونکہ یہ کامیابی، آپ نے کاروبار کیا اس میں ترقی ہو گئی، آپ نے ملازمت کی اس میں ترقی کے منازل طے کر لیے،
किसी शख्स ने कोई किताब लिखी, उस पर उसको एजाज़ मिल गया। किसी आदमी ने किसी मैदान में खिदमत की, उसे उस पर मेडल मिल गया, इनाम मिल गया। तो ये कामयाबियाँ हैं, लेकिन हकीकत की कामयाबी वो है जो आखरत की है। मैंने जो आयात पढ़ी हैं सूरह मोमिनून की इब्तदाई आयात, ये 18वें पारे की इब्तदाई आयात, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि क़द अफ़लहल मोमिनून, यकीनन ईमान वाले कामयाब हो गए। अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, जो लोग अपनी नमाज़ों में इत्मीनान इख्तियार करते हैं। वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिदून, और जो लोग लग़्वियात से परहेज़ करते हैं। लग़्वियात से परहेज़ करना, इसकी बहुत लंबी तशरीह हो सकती है, लेकिन मुख्तसर ये है कि हर बुराई से बचना, छोटी हो या बड़ी हो, खुले हो या छुपे हो, हर तरह की बुराई से परहेज़ करना, दूर रहना, ये लग़्वियात से बचने में दाखिल है। आज हम देखें अपने माशरे में, और मैंने पिछले जुम्मों में नौजवानों का ज़िक्र किया है कसरत से, नौजवानों के हालात हम देख लें कि हमारे बच्चे और बच्चियां कितने लग़्वियात में पड़े हुए हैं। अच्छे अच्छे लोग, पढ़े लिखे लोग, वो भी बुराइयों से परहेज नहीं कर रहे, और उसे ज़िंदगी गुजारने का एक अच्छा ज़रिया समझ रहे हैं कि ये हमारी ज़िंदगी गुजारने का एक स्टैंडर्ड है, मेयार है, और अच्छे से अच्छे अंदाज में हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। पैसे की रेल पेल है, दौलत है, उसका जिस तरह चाहें इस्तेमाल कर लें, कोई परवाह नहीं होती। सिर्फ बालों की मिसाल ले लीजिए, बाल आज किस किस तरह के बाल नौजवान रख रहे हैं, और किस किस तरह उस पर पैसा सर्व कर रहे हैं, खर्च कर रहे हैं। जो बाल आजकल कट रहे हैं कि कान के ऊपर, गुद्दी के ऊपर से साफ, और सर के ऊपर पूरा छप्पर रखा हुआ है, इस तरीके को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। वाज़े तौर पर अहादीस इस सिलसिले में मौजूद हैं कि इस तरह के बाल मत रखो, लेकिन नमाजी नौजवान भी और बेनमाजी नौजवान भी इसी अंदाज के बाल आजकल रख रहे हैं। कई कई सौ रुपए इस काम के लिए खर्च किए जा रहे हैं। तो लग़्वियात में कोई एक चीज़ नहीं है। आज अगर हम इसका जायज़ा लें तो हमारी ज़िंदगी ज़्यादातर लग़्वियात में गुज़र रही है। परसेंटेज आप लगा लें, उसके एतबार से भी आधे से कहीं ज़्यादा लग़्वियात में ज़िंदगी गुज़र रही है। तो मेरे भाइयों, अगर कामयाबी हासिल करनी है, कौन है कामयाब? वो शख्स कामयाब होगा जिसने इस दुनिया की ज़िंदगी में अपने आप को लग़्वियात से दूर कर लिया है। उसके बाद अल्लाह फरमाता है वल्लज़ीन हुम लिज़्ज़कात फ़ाइलून, जो लोग ज़कात अदा करते हैं वो भी कामयाब होंगे, कामरान होंगे। वल्लज़ीन हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़्वाजिहिम अव मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम ग़ैरु मलूमीन, और वो लोग जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं सिवाय इसके कि उनके निकाह में कोई खातून है, कोई औरत है, यानी बीवी है, उसको छोड़कर अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं। शर्मगाह की हिफाजत ये बहुत बड़ा अमल है, और बहुत बड़ी सआदत की बात है जिसने अपनी शर्मगाह की हिफाजत कर ली। शर्मगाह की हिफाजत का माना है जिनाकारी से बच गया, बदफैली से बच गया, और इस तरह की बुराई से अपने आप को दूर रखा। जिना के
اسباب سے بھی اپنے آپ کو دور رکھنا، زنا کے جو ذرائع ہو سکتے ہیں ان سے بھی اپنے آپ کو دور رکھنا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا ایک جگہ فرمایا، وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا، زنا کے قریب بھی مت جاؤ، یعنی وہ ذرائع بھی تم استعمال مت کرو جن کے تھرو تم زنا تک پہنچ جاؤ. تو شرمگاہ کی حفاظت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے آپ نے فرمایا، کوئی آدمی مجھے دو باتوں کی ضمانت دے دے تو میں اس کے لیے جنت کا ضامن ہوں، زبان کی حفاظت اور شرمگاہ کی حفاظت. دو باتوں کی ضمانت دے دے کہ زبان کی بھی حفاظت کرے گا اور شرمگاہ کی بھی حفاظت کرے گا. لیکن میرے بھائیو، آج ہمارے معاشرے میں زنا عام ہو گیا ہے، اور زنا نکاح کے مقابلے سستا ہے، نکاح مہنگا ہے. پیسوں کی قلت کی وجہ سے نکاح میں تاخیر ہوتی ہے، لیکن زنا کرنے میں اتنے پیسے نہیں لگتے ہیں، کم پیسوں میں وہ کام ہو جاتا ہے. تو جبکہ نکاح سستا ہونا چاہیے، نکاح مہنگا نہیں ہونا چاہیے، نکاح ہلکا ہونا چاہیے. ہلکے سے مراد پیسے کے اور خرچ کے اعتبار سے. تو زنا سے جو آدمی بچ گیا وہ کامیاب ہو گیا. اسی کے تحت اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون، اور جو آدمی بیوی کے علاوہ یعنی اپنی منکوحہ کے علاوہ کوئی اور ارادہ رکھتا ہے، کسی اور کے ساتھ وہ تعلق بنانا چاہتا ہے، تو فأولئك هم العادون، اس نے حد کو پار کر دیا ہے اور یہ گناہ میں شامل ہو گیا، حد سے تجاوز کر گیا. اللہ رب العالمین نے کامیاب ہونے کے نسخے بیان فرما دیے. اسی کے ساتھ فرمایا، والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، جو آدمی امانتوں کی اور اپنے وعدے کی حفاظت کرتا ہے وہ بھی یقیناً کامیاب ہے. اولئک هم الوارثون والذین هم علی صلواتهم یحافظون، اور جو لوگ نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، نمازوں کی حفاظت یہ بھی بڑا اہم مسئلہ ہے، پانچوں نمازیں پابندی کے ساتھ با جماعت ادا کرنا یہ نمازوں کی حفاظت ہے. یہ نہیں ہے کہ جمعے میں مسجد بھری ہوئی اور عصر میں خالی، کہاں گئے لوگ، مغرب بھی نہیں پڑھی صرف جمعے کے دن نماز پڑھنے کے لیے آ گئے. تو یہ آدمی نمازوں کا محافظ نہیں ہے. نمازوں کی حفاظت کرنے والا وہ شخص ہے جو پانچ وقت روزانہ پابندی سے نماز پڑھتا ہے. تو کامیاب ہونا ہے اور حقیقی کامیابی حاصل کرنی ہے تو پانچ وقت کی نماز کی پابندی کریں. اللہ فرماتا ہے اولئک هم الوارثون، یہی ہیں وہ لوگ جو وارث ہیں. الذین یرثون الفردوس، یہ جنت کے وارث ہیں، جنت فردوس کے وارث ہیں. ہم فیہا خالدون، جہاں وہ ہمیشہ کے لیے رہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے فرمایا بتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم کامیاب ہو سکو. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون. مسلمانوں، شراب پینے سے بچو. انما الخمر، شراب سے، جوئے سے، بت پرستی سے، بتوں کی ناپاکی سے، پانسے کے تیر سے، یہ رجس ہیں، ناپاک چیزیں ہیں. من عمل الشیطان، اور شیطان کے عمل سے ہیں، یہ شیطانی عمل ہیں اور ناپاک ہیں. فاجتنبوه لعلکم تفلحون،
इन कामों से बचो, इनसे परहेज़ करो ताकि तुम कामयाब हो सको। शराबखोरी इस्लाम में हराम है, लेकिन आज मुसलमान नौजवान शराब पीते हैं। हद तो ये है जब ये पता चलता है कि मुसलमान शादियों में गैर मुस्लिम मेहमानों के लिए शराब का इंतज़ाम करते हैं, तो ये हद दर्जा अफसोसनाक सूरत हाल है। और ये हमारे माशरे में हो रहा है कि ख़ुद तो शराब नहीं पीते लेकिन अपने बच्चों की शादियों में जो गैर मुस्लिम मेहमान आते हैं उनके लिए शराब का इंतज़ाम अलग से किया जाता है। मेरे भाइयों, बचो इससे। ये वक्ती खुशी है, ये हमेशा रहने वाली नहीं है। थोड़ी देर की इज्जत है, हमेशा रहने वाली नहीं है। और एक गैर मुस्लिम, उसकी नज़र में आपकी कोई वक्त नहीं होगी। गैर मुस्लिम भी जानते हैं कि इस्लाम में शराब हराम है, मुसलमानों के लिए शराब हराम है। और शराब जैसी नापाक चीज़ के इस्तेमाल की इजाज़त तो दूसरे मज़ाहिब भी नहीं देते, लेकिन चल रही है। तो मुसलमानों को शराब पीने से भी पिलाने से भी बचना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम ये है, आपकी हिदायत ये है कि आपको उस दस्तरखान पर भी खाना नहीं खाना है जिस पर शराब पी जा रही है। मसलन आप किसी होटल में खाना खाने गए हैं और आप वहाँ देखते हैं कि जिस टेबल पर आप बैठे हैं दूसरी साइड में कोई दूसरा आदमी बैठा है उस टेबल पर, और उस टेबल पर शराब सर्व की जा रही है, उस टेबल पर भी आपके लिए खाना जायज़ नहीं है। तो जिस दस्तरखान पर शराब पिलाई जाए, मुसलमान के लिए उस दस्तरखान पर बैठकर खाना भी जायज़ नहीं है, जबकि उसके लिए खाना हलाल मुहैया किया जा रहा है। तो चाहे किसी को शराब पिलाई जाए और अपनी घरेलू तकरीब में शराब पिलाने का अहतमाम किया जाए, इससे बड़ा गुनाह क्या हो सकता है, और इससे बड़ी बगावत अल्लाह के कानून से और इस्लाम से क्या हो सकती है। ये खुल्लम खुल्ला अल्लाह के कानून से बगावत है और अल्लाह की ज़ात से बगावत है। मेरे भाइयों, बचो। जुआ, जुए की मुख्तलिफ सूरतें हैं। आज मुख्तलिफ सूरतें और जितनी सूरतें हैं वो सारी मुस्लिम माशरे में पाई जाती है, और आप अच्छी तरह जानते हैं इसको कि कितने लोग आपके इलाके और मोहल्ले में सट्टा लगाने वाले हैं, कितने लोग ताश के ज़रिए जुआ खेल रहे हैं, कितने लोग और दूसरे ज़राए से जुआ खेल रहे हैं। बचो इससे, और बचाओ अपने पड़ोसियों को, अपने अजीज़ों को, अपने ख़ानदान वालों को। अच्छे अंदाज में तलकीन करनी चाहिए, नसीहत करनी चाहिए, बताना चाहिए और बार बार बताना चाहिए। और अगर कोई बाज ना आए शराब पीने से, कोई बाज ना आए जुआ खेलने से, तो उससे क़ता ताल्लुक़ कर लेना चाहिए। और ये क़ता ताल्लुक़ अल्लाह की रज़ा के लिए है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, मन अहब्ब लिल्लाह व अबग़ध लिल्लाह व अता लिल्लाह व मना लिल्लाह फ़क़द इस्तकमल ईमान। जिसने अल्लाह ताला के लिए मोहब्बत की और अल्लाह ताला ही की रज़ा के लिए किसी से बुग्ध रखा, अल्लाह ही के लिए किसी की मदद की और अल्लाह ही की रज़ा के लिए मदद से हाथ रोक लिया, फ़क़द इस्तकमल ईमान, बस यकीनन उसने अपने ईमान को मुकम्मल कर लिया। अल्लाह के लिए मोहब्बत और अल्लाह ताला ही के लिए अदावत, इसका माना यही है कि आपका अजीज है, रिश्तेदार है, पड़ोसी है, शराब पीता है, जुआ खेलता है, बुराइयों में मुलव्वस है, जिनाकारी करता है, आप उसको नसीहत करें, उसको समझाएं अच्छे अंदाज में। और अगर नहीं मानता है, बुराई नहीं छोड़ता है, तो उससे क़ता ताल्लुक़ कर लीजिए। यही है अबग़ध लिल्लाह, अल्लाह के लिए अदावत, व अता लिल्लाह, और अल्लाह के लिए किसी की मदद करना, अल्लाह राज़ी हो जाए, व मना लिल्लाह, और अल्लाह ताला के लिए किसी की मदद से अपने हाथ को रोक लेना। इसका क्या माना है?
आप एक आदमी की मदद करते हैं, लेकिन आपको मालूम हुआ कि जो पैसा हम इसे दे रहे हैं ये उस पैसे को नशे में इस्तेमाल कर रहा है, ये उस पैसे को जुल्म और गुनाह के कामों में इस्तेमाल कर रहा है, उसको नसीहत करें, समझाएं, लेकिन अगर वो नहीं मानता है तो उसकी मदद से अपने हाथ को रोक लें। यह है मना लिल्लाह, अल्लाह की रज़ा के लिए मदद करने से अपने हाथ को रोक लेना। इसलिए मेरे भाइयों, जुए से बचना और बचाना ये ज़रूरी है। अल्लाह ताला फरमाता है रिजसुम मिन अमलिश शैतान, ये तो शैतानी काम है और नापाक काम है। फज तनिबू, बस परहेज करो इन बुराइयों से, बचो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो सको। इसी तरह मेरे भाइयों, कामयाब होने वालों के लिए अल्लाह ने फरमाया قُلْ لَا يَسْتَوِي الْخَبِيثُ وَالطَّيِّبُ وَلَوْ أَعْجَبَكَ كَثْرَةُ الْخَبِيثِ فَاتَّقُوا اللَّهَ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ। اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے، آپ کہہ دیجئے پاک اور ناپاک برابر نہیں ہوتے، چاہے تمہیں ناپاکی کی کثرت اچھی ہی کیوں نہ لگتی ہو، فَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرو اے عقل مندو، یا اولی الالباب، اے عقل مندو اللہ سے ڈرو، بچو برائیوں سے، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو سکو۔ یہ آیت بہت سارے مسائل کو حل کر دیتی ہے اور بہت سارے شیطانی وساوس کا بھی اس میں جواب ہے۔ قل لا يستوي الخبيث والطيب، پاک اور ناپاک برابر نہیں ہوتے، اچھائی اور برائی برابر نہیں ہوتی، توحید اور شرک برابر نہیں ہے، سنت اور بدعت برابر نہیں ہے، علم اور جہالت برابر نہیں ہے، یہ سارے معانی اس کے ذیل میں آتے ہیں۔ ولو اعجبک کثرت الخبیث، چاہے تمہیں برائی کی اکثریت، برائی کی زیادتی اچھی ہی کیوں نہ لگتی، فتق اللہ، بچو اس سے۔ برائی کی کثرت کا کیا معنی ہے؟ آج آپ دیکھ لیں اچھی بات کہنے والے لوگوں کی تعداد کم ہے اور برائی کے راستے پر چلنے والے لوگوں کی تعداد زیادہ ہے۔ آج بھی آپ گنتی کر لیں مسلمانوں میں بے نمازی زیادہ ہیں، نمازی کم ہیں، برائی سے بچنے والے کم ہیں اور برائی پر چلنے والے زیادہ ہیں۔ ایک آدمی کو آپ کوئی مسئلہ بیان کرتے ہیں، کتاب و سنت سے دلیل بھی مہیا کرتے ہیں، وہ آپ سے کہتا ہے آپ ہم نے پہلی دفعہ سنا ہے، یہ اتنے سارے لوگ تو ایسا نہیں کرتے، بہت سارے لوگ ایسا کر رہے ہیں، آپ دو چار آدمی ہی تو ہیں، کتنے لوگ ہیں آپ؟ ہم تو لاکھوں ہیں، آپ تو ہزاروں میں بھی نہیں ہیں۔ اس کا جواب اس آیت میں ہے ولو اعجبک کثرت الخبیث، برائی کی اکثریت چاہے تمہیں اچھی کیوں نہ لگتی ہو، اس سے بچو۔ کسی برے کام کو زیادہ لوگ انجام دیں تو وہ اچھا نہیں ہوگا، وہ اچھا نہیں بن جائے گا۔ ساری دنیا کوئی برا کام کرے اور ایک آدمی اس برائی کے خلاف کھڑا ہو جائے تو وہ اکیلا آدمی حق پر ہے اور ساری دنیا باطل پر ہے، غلط راستے پر ہے۔ تو جو وسوسہ لوگوں کے ذہن میں آتا ہے کہ چند ہی لوگ تو ہیں اس مسئلے کو ماننے والے، اتنے سارے لوگ کیا پاگل ہو گئے ہیں؟ ہاں میرے بھائیو، یہ پاگل ہو گئے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے محروم ہیں، یہ اس کی توفیق سے محروم ہیں، یہ اس کی کتاب سے دور ہیں، اس کے نبی کی سنت سے دور ہیں، اسی لیے پاگل ہو گئے ہیں۔ یہ بیوقوف لوگ ہیں جو اسلام کے دعوے دار ہونے کے باوجود اسلام پر عمل نہیں کر رہے، برائی کو چھوڑ نہیں رہے ہیں، شرکیہ کاموں سے بچ نہیں رہے ہیں، بدعات سے اپنے آپ کو دور نہیں کر رہے ہیں، یہ برے لوگ ہیں۔ تو فتق اللہ یا اولی الالباب لعلکم تفلحون، اے عقل مندو بچو برائی سے،
चाहे तुम्हें उसकी अक्सरियत अच्छी क्यों न लगती हो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो सको। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वल वज़्नु यौमइज़िनिल हक़ फमन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़ौलाइका हुमुल मुफ्लिहून। क़यामत के दिन तराजू कायम की जाएगी और उसमें आमाल का वज़न होगा। ये हमारा अकीदा है कि अल्लाह क़यामत के दिन तराजू कायम करेगा और बंदों के आमाल तोले जाएंगे, एक पल्ले में बुराई और एक में भलाई, कौन सा पल्ला झुकता है उसके मुताबिक फ़ैसला। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि यकीनन उस दिन वज़न किया जाएगा, ये बरहक है, और जिसका पल्ला भारी होगा फ़मन सकुलत मवाज़ीनु फ़ौलाइका हुमुल मुफ्लिहून, यही हैं वो लोग जो कामयाब होने वाले हैं। तो कामयाब कौन लोग हैं? जिनके आमाल का वज़न झुक जाएगा, पल्ला भारी हो जाएगा, वो कामयाब लोग हैं। मेरे भाइयों, आमाल सालेहा ज़्यादा से ज़्यादा अंजाम दे ताकि नेकियां ज़्यादा जमा हो जाए। अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनु रुकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ्लिहून। ए मुसलमानों, रुकू और सुजूद करते रहो, अपने रब की इबादत करो, नेक कामों को अंजाम दो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो सको। रुकू और सुजूद ये मोमिन बंदे के लिए बड़ी नेमत का काम है, फलाह का काम है, भलाई और नजात का काम है। इसी के साथ फरमाया वअबुदु रब्बकुम, और अपने परवरदिगार की, अपने रब की इबादत करो, वफ़अलुल खैर लअल्लकुम तुफ्लिहून, और नेकियां अंजाम देते रहो, नेक काम करते रहो, ताकि तुम कामयाब हो सको। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नमा कान क़ौलुल मुमिनीन इज़ा दुउ इलल्लाहि व रसूलिहि लियहकुम बैनहुम अन यक़ूलू समिअना व अता'ना व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। अल्लाह ताला ने मोमिन की पहचान बताई है, कामयाब लोगों की पहचान इस आयत में बताई है। कौन है कामयाब? फरमाया जब उन्हें बुलाया जाता है कि आओ, अल्लाह और उसके रसूल का ये फ़ैसला है, आओ अल्लाह और उसके रसूल के फ़ैसले की तरफ, तो वो क्या कहते हैं? समीअना व अताअना, हमने सुन लिया इस फ़ैसले को और कबूल कर लिया, हमने सुना और मान लिया। वो झिझक महसूस नहीं करते बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की बात को कबूल कर लेते हैं। अल्लाह फरमाता है कि यही हैं वो लोग जो कामयाब होने वाले हैं। तो कामयाबी चाहिए तो अल्लाह और उसके रसूल के फ़ैसलों को कबूल करना चाहिए, अल्लाह और उसके रसूल के फ़ैसलों के आगे सर झुका देना चाहिए, वहाँ कोई तावील नहीं करनी चाहिए। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया कद अफलह मन ज़क्काहा, यकीनन कामयाब हो गए वो लोग जो जिन्होंने तज़किया कर लिया, अपने आप को पाक साफ कर लिया, ज़ाहरी तौर पर भी और बातिनी तौर पर भी। अल्लाह ने फरमाया कद अफलह मन तज़क्का, यकीनन वो लोग कामयाब हो गए जिन्होंने अपने आप को पाक और साफ़ कर लिया। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वमन युति अल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, जिसने अल्लाह और उसके रसूल का कहा माना, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की, फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, यकीनन वो बड़ी कामयाबी को पहुँच गया। अल्लाह ताला ने फरमाया वमन युति अल्लाह व रसूलहु وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, जिसने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की, फर्माबरदारी की और अल्लाह ताला से डरा, उसका तक्वा इख्तियार किया, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, यही हैं वो लोग जो कामयाब होने वाले हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया إِنَّهُ مَن يَأْتِ رَبَّهُ مُجْرِمًا فَإِنَّ لَهُ جَهَنَّمَ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى। अल्लाहु अकबर।
एक शख्स क़यामत के दिन आएगा मुजरिम और जुर्म लिए हुए, मुजरिम अल्लाह के दरबार में हाजिर होगा, फरमाया जाएगा उसके लिए फ़इन्ना लहू जहन्नम, बस इसके लिए जहन्नम है, ला यमूतु फीहा वला यहया, जहाँ वो ज़िंदा होगा न मरेगा, मौत और ज़िंदगी के बीच में रहेगा। ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى। और एक शख्स इस हाल में आएगा कि वो मोमिन है, उसके साथ किताब व सुन्नत के मुताबिक अमाल हैं, अल्लाह फरमाता है उसको जन्नत में दाखिल किया जाएगा जिसमें वो हमेशा रहेगा, वो जन्नत जिसके नीचे नहरें बहती हैं। और फरमाया वज़ाली का जज़ा व मन तज़क्का, ये जज़ा है, ये बदला है इस बात का कि उसने दुनिया में अपने आप को ज़ाहरी तौर पर और बातिनी तौर पर पाक कर लिया है, तमाम तर बुराइयों से अपने आप को बचा लिया है। अल्लाह ताला से दुआ करें अल्लाह हम सबका तज़किया फरमा दे और हमें ज़ाहरी और बातिनी बुराइयों से बचा ले, आखरत की कामयाबी अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरू इन्नहू।